सो दोस्तों, अगर आपकी भी वॉशिंग मशीन में इस तरह की प्रॉब्लम आती है कि मशीन वॉशिंग टाइम बिल्कुल ठीक चलती है, जब रिंस पे या स्पिन पे जाती है तो मशीन बहुत ज़ोर से वाइब्रेट करती है और वाइब्रेशन के कारण या तो उसमें कोई एरर आ जाता है और या फिर दोबारा पानी लेना शुरू कर देती है। तो इस केस में जो है वॉशिंग मशीन के शॉकर ख़राब होते हैं। इसमें 4 शॉकर लगे होते हैं चारों साइड में, तो वो ख़राब हो जाते हैं। इस वजह से मशीन जो है वाइब्रेट करती है और अब नॉर्मल वर्किंग करती है।